हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आप लोग कैसे हो? स्वागत है एक और नए ब्लॉग में। देखिए, आज हमारे मुंबई में बहुत तेज़ बारिश हो गई थी, इसलिए हम आप लोग को दिखाना चाहते हैं। आप लोग देख लीजिए, बारिश हो रही थी, लेकिन हम सोच नहीं पाए कि हमारे मिस्टर जी लेट आ सकते हैं, इसलिए मैं गुस्से में जाके जल्दी से पकौड़े तलने लगी। तो पता चला वो बहुत लेट आए, बारिश से भीगते भीगते, और वहाँ की 2-4 ऐसे सीन लेके आए हैं वीडियो बना के, वो आपको मैं दिखा रही हूँ। यहाँ इतना तेज़ बारिश हो गई थी ना कि ट्रेन भी बंद हो गई थी। सब जितने ड्यूटी वाले लोग भैया थे, सब 11-12 बजे आए पैदल चल के। लेकिन हम लोग तो घर में बैठे हैं, हम लोग को इतना बारिश नहीं पता चल पाई, इसलिए हम एकदम से आग बबूला हो गए थे गुस्से में। जब हमने वो सीन देखी तो हाँ, सच में सब लोग को लौट हुआ। इसलिए कभी कभी ना कोई बात सोच लेना चाहिए, कुछ और हो सकता है। अरे भैया, वो बोली कि आ जाओ 2 मिनट के लिए, ठीक है। तो गाइस, बहुत लोगों के घरों में पानी घुस गया था। चलिए अभी बाय बाय, अभी हम यहीं पर ब्लॉग को ख़त्म करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। ओके, बाय बाय।